हमारे पास ये मोबाइल है B313, ठीक है। इसको हम ऑन कर रहे हैं, ये ऑन नहीं हो रहा। बैटरी से करके देखा, फेंक के मारा हुआ सेट है ये, बैटरी भी इसकी थोड़ी फोल्ड हो गई है। हम इसको डीसी सप्लाई से चलाते हैं। देखो धोखा हो जाता है 30 वोल्ट। ठीक है, हल्की सी शॉर्टिंग भी दिखा रहा। अब हम इसको ऑन करेंगे, रीडिंग जा रही है और वापस 9 पे आ जाती है। तो इसमें जो है ऐसा जब होता है जब हमारा BSI पॉइंट क्या होता है, कनेक्ट नहीं होता। तो BSI चेक करेंगे इसका कि BSI हमारा कनेक्टेड है नहीं है। डायोड मोड पे सेट कर लिया। शॉर्टिंग भी एक बार चेक करते हैं इस पे हम। शॉर्टिंग मोबाइल में नहीं है। अब BSI पे सप्लाई चेक करते हैं। BSI पे कुछ भी नहीं आ रहा, प्लस पे आ रहा है, माइनस पे आ रहा है, BSI पे कुछ नहीं आ रहा है, आना चाहिए। अच्छा, अब इसकी BSI की जो पॉइंट है वो ये है, यहाँ एक कंपोनेंट लगा है। यहाँ हम चेक करते हैं यहाँ GR आ रही है नहीं आ रही। देखो यहाँ GR आ रही है, तो ये वाली GR यहाँ भी आनी चाहिए थी, यहाँ नहीं आ रही है। तो अब हम एक जम्पर यहाँ से यहाँ लगाएंगे, ठीक है। क्योंकि अगर BSI पॉइंट कनेक्टेड नहीं होता इन मोबाइलों में तो ये मोबाइल ऑन नहीं होते। तो अब हम इसमें जम्पर लगाएंगे। अभी नहीं, एक बार जम्पर लगाया इधर और फिर ये जम्पर लगाएंगे हम BSI पॉइंट पर। ठीक है, अब इसको ऑन करके देखते हैं हम। ये देखो, ये फ़ोन हमारा ऑन हो गया। डिस्प्ले इसकी टूटी हुई है क्योंकि कस्टमर ने फेंक के मारा था। ये कंप्लीट हो गया। देखो अब मैं इसकी BSI पॉइंट पे दिखाता हूँ। ये देखो BSI पॉइंट पे हमारे पे GR आ गई, तो ये हमारा सेव हो गया।